ये छोटी सी चिड़िया उड़ नहीं पाती थी। गांव के एक बरगद के पेड़ पर रहती थी। नीली सब चिड़िया उड़ती थी, पर नीली बस देखती रह जाती। एक दिन आंधी आई, सब उड़ गए। नीचे एक बच्चा रो रहा था, आरव। नीली नीचे आई, ना बोली ना उड़ी, बस उस बच्चे के पास बैठ गई। आरव रोज आने लगा, कहता डर मत, कोशिश करते रहना। और नीली ने भरोसा कर लिया। एक दिन नीली आसमान की तरफ उड़ गई। याद रखना, हिम्मत पंखों से नहीं, भरोसे से आती है। अगर आपको ये कहानी पसंद आई तो चैनल को सब्सक्राइब करें।